जय अब्बा के भाई सारे भाई जाने। वेलकम बैक टू माय चैनल विशाल बेरीवाल व्लॉग से स्वागत है आपका इस मेरे ब्लॉग में। सो भाई आज जो है मेरी बाइक है स्टैंडर्ड 350 HR नंबर, इसका मैं करवाने वाला हूँ साइलेंसर चेंज। फिलहाल इसमें लग रहा है भाई स्टोक साइलेंसर और मैं लगवाने वाला हूँ इंदौरी साइलेंसर। और मैं साथ जुड़ रहा है भाई नमन, अपना जो है भाईचारा पूरा फुल टॉप है। बाइक की गाड़ी है HR नहीं, बाइक की DL नंबर गाड़ी है और बाइक का लग रहा है कौन सा छोटे मुंह का साइलेंसर है, नाम नहीं याद है। सो अब जा रहे हैं एक्सप्लोर करने मार्केट शादरा की। हम शादरा दिल्ली खड़े हैं और जो है लगवाने वाले हैं साइलेंसर। तो एक पर्सनल भाई रिकमेंडेशन है, भाई कोई भी बंदा स्टॉक साइलेंसर चेंज ना करवाए, हम करवा रहे हैं। ये हमारी खुद की जो है रिस्क वाली बात है, हम रिस्क लेने बालक हैं। तो हम जो है करवाने वाले हैं चेंज साइलेंसर और जाके देखते हैं भाई किस तरह की आवाज़ आती है, किस तरह की नहीं आती। तो सारा आपको जो है व्लॉग में ओवरव्यू देंगे, तो बने रहो व्लॉग के साथ। मिलते हैं जय बागी। सो गाइस भाई ने जो है लगा दिया है साइलेंसर। भाई कौन सा है वो? भाई ये है छोटा पंजाब साइलेंसर, आप देख सकते हैं। इस पे जो है मार्का भी लग रही है छोटे पंजाब की, शर्मन की, जो कि है सिलमैन की, जो कि ब्रांड है छोटे पंजाब का। भाई इसकी अब जो है चेक करते हैं कि क्या इसकी रेंज रहने वाली है। भाई और चाबी टेस्ट करो आवाज इसकी। हेलो। तो गाइस ये है साइलेंसर छोटा पंजाब और भाई जो चेक कर रहा है। गाइस अब लगने वाला है बड़ा पंजाब और इसकी आवाज है कुछ इस तरह की भाई साहब। गाइस चेक कर लिया छोटा पंजाब बड़ा पंजाब, भाई दोनों की आवाज जो है बहुत बेहतरीन है, बहुत लाउड है। पर दिल्ली में डर है चलान होने का, तो चेक करने वाले हैं भाई इंदौरी का साइलेंसर और क्या आवाज रहने वाली मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो के माध्यम से। भाई ये है इंदौरी साइलेंसर, अब चेक करते हैं इसकी आवाज। भाई ये थी आवाज इंदौरी साइलेंसर की। अब मैं बड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ कि भाई मैं लगवाऊँ कौन सा, क्योंकि मेरे को समझ में आ रहा है भाई बड़ा पंजाब, बट बड़ा भाई दिल्ली के अंदर जो है थोड़ा सा दिक्कत देगा। तो कुछ चूज करते हैं बढ़िया वाला। सो गाइस हमने फाइनली जो भाई सब डिसाइड कर लिया है, इसमें लगवाने वाला हूँ मैं छोटा पंजाब। देखो बड़ा पंजाब कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो जाएगा, इंदौरी की भाई साइलेंसर के बाद की मैं है ही को नहीं। तो मैं लगवा रहा हूँ भाई छोटा पंजाब और बाइक कर रहा है इंस्टॉलेशन। और ये अपना है पुराना साइलेंसर स्टॉक वाला, कभी चलान कट गया भारी तो भाई वापस स्टॉक लगवा लेंगे। देखो गाड़ी इंपाउंड तब होती है जब आपके पास डॉक्यूमेंट भी नहीं होते, तो अपनी गाड़ी के भाई डॉक्यूमेंट पूरे रखो, चलान कोई सा भी हो। और देखो एक पर्सनल सलाह है, अगर चलान आपका होता भी है ना गाइस, तो बोलो कि भाई हमारा कोर्ट चलान कर दे। कोर्ट चलान करे बाद से भाई अपना जो है लोग कचहरी में जाके अपना भाई कम करा लो, हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो हमने 2.5 लाख रुपए खर्च करे भाई बुलेट ट्रेन खातर, अब बुलेट ली है, आवाज को ना आंधी डुक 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 डुक, तो मजा नहीं है यार। तो भाई टुक टुक चाहिए। मैंने भाई 1 साल वेट करा अपने बुलेट का कि भाई मैं जो है 1 साल चला कर देखूं। 1 साल चलाया बाद से मेरे जी में नू आ गई कि भाई साहब मैं जो है इसके अंदर साइलेंसर लगाऊंगा। और भाई मैंने आज जो है कार्य काम कर दिया, ये लगवा दिया भाई इसके अंदर मैंने छोटा पंजाब। ये करेंगे इसने एंजॉय और जो होगा कि भाई बाबा की दुआ से देखी जाएगी। जय बाबा की।